أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام اللهم صل على محمد وعلى محمد رجب علی خان آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہیں. آپ کے سامنے آج علی عباس پروڈکشن کے پیج سے میں لائیو ہوں اور میں ان علی عباس پروڈکشن کی ٹیم اور خصوصاً بابری بٹ صاحب جن کے ایڈمن ہیں ان کا میں تہہ دل سے شکر گزار کہ انہوں نے مجھے اس ثواب میں داخل ثواب ہونے کا موقع دیا اور اس عظیم شبوں میں جو کہ کسی مطلب ہم کیا ان کے بارے میں بیان کریں, ہمارے علماء کرام اور بہت سارے خطیب بیان کرتے رہتے ہیں, ہم تو خیر اپنی نوحے کی ڈیوٹی کرتے ہیں, تو بہت ہی ایک کرب اور مصائب والی شبیں شروع ہو چکی ہیں ایام علی کے حوالے سے. جیسا کہ آپ لوگوں کو سب کو علم میں ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے بہت ساری محافل تو ویسے پچھلے دو مہینے سے پوسٹ پون تھیں اور وہ آن لائن کی شکل میں فیس بک پہ ہو رہے تھے, جشن بھی اور تمام تر چیزیں ایکٹیویٹی جتنی بھی ہیں, تو اسی طرح یہ ایک اسی کا حصہ ہے کہ شہادت امیر المومنین علیہ السلام بھی ہم فیس بک سے لائیو ہیں اور جہاں جہاں بھی مومن اور مومنات ہیں وہاں تک یہ چیزیں ان تک پہنچ رہی ہیں, ذکر محمد والے محمد پہنچ رہے, تو بے شک ثواب ہے. میں تو ہمیشہ میں جتنے بھی ڈیلی کے ریشو پہ میں بات کر رہا ہوتا ہوں جہاں جہاں بھی آن لائن ہوتا ہوں میں, تو میں بات کر رہا ہوتا ہوں کہ مولا آپ سب لوگوں کو جو پیج چلا رہے ہیں, جو گروپ چلا رہے ہیں ایف بی پہ, مولا آپ سب لوگوں کی توفیقات میں اضافہ کیجیے کرے, کیونکہ آپ لوگ اچھا کام کر رہے ہیں کہ ذکر محمد والے محمد کو اسپریڈ کر رہے ہیں, اس کو پھیلا رہے ہیں, اور جو نہیں بھی سنتے وہ بھی اس دنوں میں سن رہے ہیں. باقی مولا حسین بادشاہ خیر کرنے والے ہیں اور عزاداری امام حسین نہ رکی تھی نہ رکی ہے نہ رکے گی, یہ تو چلتا رہے گا انشاءاللہ تعالی. باقی آپ لوگوں کو جانتے ہیں کہ ٹائم میرا 11 بجے تھا, پھر میں نے میسج کر کے ٹائم چینج کرایا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ عزاداری بھی چل رہی ہیں, ہماری اپنی سنگت کے پروگرام بھی تھا وہ بھی چل رہی, تو علی جان بھائی اس وقت دیکھ رہے ہیں, ان سے میری بات چل رہی تھی تو ان سے میں نے ریکویسٹ کر کے 12 بجے کے ٹائم کرایا, تو اس میں بھی تھوڑی سی دیر ہو گئی کیونکہ ٹیکنیکل ایشوز بھی ہوتے ہیں, پھر میں پرسے داری میں بھی تھا وہاں سے ابھی واپس آیا ہوں. باقی مولا آپ سب کو سلامت رکھے, مولا آپ سب کو شاد و آباد رکھے. تو میں سلسلہ شروع کرتا ہوں ذکر محمد والے محمد کا, کیونکہ مجھے پھر دوبارہ ایک جگہ پڑھنے بھی جانا ہے. حمزہ کرم صاحب یاری مدد کریں, مولا علیہ السلام مدد. تو میں ذکر شروع کر رہا ہوں محمد والے محمد کے حوالے سے, تو جو جہاں جہاں بیٹھا ہے وہ درود پڑھ دیں, اللہم صلی علی محمد والے محمد. مولا کائنات کے حوالے سے ہمارا ایک نوحہ ہے, بہت ہی پرانا نوحہ ہے اور وہ بہت سارے لوگوں نے پڑھتے بھی ہیں اور بڑا مشہور ترین نوحہ یہ. بے درد مسلمان تو بے درد مسلمان تو خوشیاں منا رہے ہیں, بے درد مسلمان تو خوشیاں منا رہے ہیں, عرب و عجم کے مولا دنیا سے جا رہے ہیں, بے درد مسلمان تو خوشیاں منا رہے ہیں, تو سکھ گھر میں چلنا وہ شام کا سفر ہے, تو سکھ گھر میں چلنا وہ شام کا سفر ہے, تیری قید کے زمانے نہ
जा रहे हैं बेदर्द मुसलमान तो खुशियां मना रहे हैं। कुछ तो लिहाज करते दामाद मुस्तफा का, कुछ तो लिहाज करते दामाद मुस्तफा का। सजदे में जो अली पे हाय जुल्म ढा रहे हैं बेदर्द मुसलमान तो खुशियां मना रहे हैं। बालों को खोले ज़ैनब कुलसुम रो रही है, बालों को खोले ज़ैनब कुलसुम रो रही है। घर घर चराग कूफी शामी जला रहे हैं बेदर्द मुसलमान तो खुशियां मना रहे हैं। अहमद के बाद जहराब चल पड़े अली भी, अहमद के बाद जहराब चल पड़े अली भी। आसार पंजतन के जालिम मिटा रहे हैं बेदर्द मुसलमान तो खुशियां मना रहे हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो ये हमारा नोहा था तकरीबन 15-20 साल पहले पुराना नोहा है, और ये बहुत सारे संगत और बहुत सारे सोलो नोहा खान भी से पढ़ते हैं। शुक्रिया जी आप लोगों का, आप जितने लोग देख रहे हैं और मैसेजेस कर रहे हैं, और आप सबको सलामत रखे और आपको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे। मैं आप लोगों के साथ अपना एक नोहा, हमारा एक नोहा है वो भी शेयर करता हूँ। और शाम के हवाले से नोहा है, ये हसनैन अकबर साहब का लिखा हुआ है, मेरे फेवरेट तरीन नोहों में से एक नोहा है ये। और जो जो लोग शाम जा चुके हैं और जो चेलम वाम कर चुके हैं, वो उस कैफियत, उस अज़दारी को, उस उन पुरसों को, उन दिनों को बहुत मिस करते होंगे। यकीनन मैं भी मिस करता हूँ, तो मैं वो थोड़ी सी समझ लें कि वो शाम की यादें भी आप लोगों के साथ शेयर करना, तो मैं आप लोग सामने वो पेश कर रहा हूँ नोहा। दुरूद पड़ेगा जो जो जहाँ पर है, अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मेरे अथरू साफ न कर, मेरे अथरू साफ न कर, मैनू शाम ने भूल दी माँ, मेरे अथरू साफ न कर, मैनू शाम ने भूल दी माँ, मेरे अथरू साफ न कर। ओ मैनू शाम दियां गलियां याद आवण, मैं केड़े पासे जां, मेरे अथरू साफ न कर,
मैनू शाम नहीं भूल दी माँ, मेरे अथरू साफ न कर, भूलना नहीं मैनू ज़ैनब दा बाजार चो लंघना, हाए बाजार चो लंघना, किवें टुरदी रही पड़दी ना दे अली विच वसदे होए पत्थरां, मेरे अथरू साफ न कर, तक्के आए मैं सकीना नू खांदे होए पत्थर, हाए खांदे होए पत्थर, हर पत्थर ते रो रो लैंदी सी गाजी चाचे दा नाम, मेरे अथरू साफ न कर, हाय हाय होना नहीं मजलूम भिरा मेरे वांगू दूजा, हाय मेरे वांगू दूजा, किसे वीर नहीं खोदियां बैणा लई जिंदान दे विच कबरां, मेरे अथरू साफ न कर, मैनू शाम नहीं भूल दी माँ, मेरे अथरू साफ न कर, ओ मैनू शाम दियां गलियां याद आवण, मैं केड़े पासे जां, मेरे अथरू साफ न कर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। यकीनन जो लोग शाम की ज़ियारत कर चुके हैं और जो जा चुके हैं और जो नहीं गए, मौला उनको लेकर जाए और वो ज़ियारत करें जनाब सईदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की, उम्मुल मसाहिब की, तो वो उस मंज़र को उस कैफियत को जानते हैं जो चेहलों के दिनों पे वहाँ मौजूद होते थे, और वो जो पुरसादारी और जो एक अलग ही सईदा पाक के रोज़े का निज़ाम, सही असदारी का जो लुत्फ वहाँ आता था शायद ही कहीं किसी जगह हो, और बड़े पुरजोश तरीके से अज़दारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करते थे। बहरहाल इंशाल्लाह मौला हमारी ये मुश्किलों को आसान करे, और ये जो भी वबा इस वक्त कंडीशन जो सूरत्याल है, मौला इसको जल्द अज जल्द दूर करे और हम अपनी दोबारा से नॉर्मल रूटीन पे आएँ। और सबसे बड़ी चीज़ मौला हुसैन बादशाह की जो अज़दारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस वक्त डिस्टर्ब है, वो दोबारा सही हो और हम वापस अपने अज़दारी के और जश्न के भवानों से दोबारा से आएँ, तो इंशाल्लाह ताला मौला कबूल करेंगे और वो करम करने वाले हैं। कोई ना कोई मसरत होगी और इमाम ज़माना हमारे वारिस मौजूद हैं, हम लावारिस नहीं हैं, तो इंशाल्लाह ताला हमारे वारिस देख रहे हैं और वो करम ज़रूर करें। मैं आप लोगों के साथ अपना सलाम पेश करूँगा आखिरी। मैंने कल ही आज ही ये बल्कि रिलीज़ किया है इस कलाम को, मीर तल्लुम साहब का लिखा हुआ है ये, और मैंने पढ़ा है, तो जो भी गलती को हो जाए तो भाई माफ़ कीजिएगा। और मेरा YouTube पे चैनल है रजब अली ख़ान ऑफिशियल के नाम से, आप लोगों से गुजारिश है कि जितना हो सके उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद आगे फैले। तो आप लोगों से मेरी बस यही इल्तमास है कि उसको आगे बढ़ाइए। मैं आप लोगों सामने
अपना नया आयाम अली के हवाले से कलाम है वो पेश कर रहा हूँ, मतला सुनिएगा और मीर तकल्लुम साहब मौला उनकी खैर करे शायरी सुनिएगा। बाबा किस तरह खून में डूबा है ये चेहरा किस तरह खून जख्म ज़ैनब से छुपाओ ना खुदा रा किस तरह खून आने वाली है मुसीबत कोई सर पर आने वाली है मुसीबत कोई सर पर मेरे रात से करती हैं अम्मा मेरी गिरिया बाबा किस तरह खून शेर सुनिएगा और जनाबे ज़ैनब की आप उस वक्त ये सिर्फ आप सिर्फ इमेजिन करें कि आप उस वक्त की कैफियत जनाबे ज़ैनब की क्या होगी कि वो अपने बाबा से मुखातिब हैं। ऐसा लगता ऐसा लगता है यतीमी के मेरे दिन हैं करीब ऐसा लगता है यतीमी के मेरे दिन हैं करीब क्या है ज़ैनब से बिछड़ने का इरादा किस तरह खून हाय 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 आप कुछ मुझसे आप कुछ मुझसे छुपाते हैं यही लगता आप कुछ मुझे से छुपाते हैं यही लगता है अरे चूम कर बाजू मेरे करते हैं गिरिया किस तरह खून मकता आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूं मैं। लिपटी मैयत
से तकल्लुम, वो यही कहती थी, लिपटी मैयत से तकल्लुम, वो यही कहती थी। आपको जाने नहीं दूंगी मैं तन्हा बाबा, जख्म ज़ैनब से छुपाओ ना खुदारा बाबा, किस तरह खून में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। इसी कलाम इसी जिक्र के साथ मौला आप सब की तौफीकात में इजाफा करें, और मौला जितने भी जो जो लोग मुझे सुन रहे हैं, जो देख रहे हैं, मौला आप सबको सलामत आबाद और शाद रखे। और मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा भाई, मुझ हकीर फ़कीर की ड्यूटी को मौला कबूल फरमाएं, और मेरे घर वालों के लिए मेरे लिए दुआ कीजिएगा। कोई गलती कोताही हो जाए तो भाई माफ़ कर दीजिएगा। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम ज़रूर मैं आप लोगों के साथ दोबारा से हाज़िर होऊंगा। अली अब्बास प्रोडक्शन का मैं फिर से शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने मुझे इस अज़ीम रात इस अज़ीम ज़िक्र में शामिल किया। मौला आप सबको सलामत रखे। जज़ाकअल्लाह, सलामुन अलैकुम या अली मदद।